ये दवाई इनकी तू दुकान खोल रहा है इनकी। अब इनको देगी थोड़ी, अब थोड़ा खांसी चल रही, देगी थोड़ी अब दवाई। अभी डट के दूंगी तो आपको जो केला खवाई है, ये देखे नहीं, ये एक ही तय ना ये दवाई जो दवाई तो तूने देश भर की मंगार धर ली पूरी पूरी। मंगार धर ली तो फायदा तो पड़ी ना रहे ना सुए जो। दोस्तों कोई देसी दवाई बताओ ना यार, बच्चे की खांसी हो रही है जबरदस्त वाली। ये अभी खांसी की देखी खत्म हो गई, लेकिन इसको फायदा ना पड़ो। एक ये अभी लेके आया हूँ, ये एंटीबायोटिक है, ये डस्टन कौन सी है, डस्टन सुपर के नाम से है। आप बताने ये कैसी दवाई है। डस्टन सुपर है ये। और एक दवाई ये लेके आया हूँ, मेडलर है ये। ला देदार फ्री कर रही इनको, तू सोच रही हो कोई और थोड़ी आएगा दवाई देवा। तो दे तो रही हूँ, तो और आएगा तो मैं कौन सी खैरी को और आएगा दवाई दे भाई, एक बार देख तो लो ना, सारे इनको अलग अलग देनी है नहीं ये जो समझे कीजिए तू। अच्छा मैं समझी ना, मतलब मैं पागल हूँ, मैं समझू ना तो फिर तो खुद तुम देवा आओ या डॉक्टर देवा आए हो, जब डॉक्टर ने बताइए तो फिर समझ में कई जरूरत पड़ी रात है। में जो काय की दवाई है, ये जो बाकी है बुखार की खांसी की है, तो बुखार खांसी की आवे आई थी दो तीन एक साथ में है ना। चैन से ले ले, या तो रुके ही ना बिल्कुल भी, रात को भी गिर गई है जो। यहाँ ले आजी थी, आजा, प्यार से बुलाया था आ जाए। अरे नकली रोए मत। देखिए दो तीन तो है ना, एक ही है ये जो, इनमें से दो ना दवाई इनको। एक दोनों बच्चों के निपल ने इनको अलग रखा कर। अब अलग ही दे देंगे, पहले से तो एक साथ प्यार, लेकिन अब ये तबीयत खराब हो रही है ना। अब आप देख लो पूरी पूरी दुकान खोल रखी है दवाइयों की, और तब भी ठीक ना हो रहा है ये जो, कितनी दवाई आ गई, हर दो तीन दिन में दवाई बदल रही है और फिर भी सही ना हो रही है। और ये हमारी जियांश देखो, ये जियांश है भाई, और वो जियांश है। ये तो एंटीबायोटिक है नहीं, ये तो रहने दो, ये तो दूसरी पहले भी है। दंगा नहीं दंगा नहीं दंगा नहीं दंगा नहीं, बुलाइयो वो इधर को पहले साइड, खुली ना रही है, बुलाइयो ध्यान से लाए यार, नीचे थप्पी दे बकर फैले, जैसे पौवा में दारू कम थप्पी दे जब खोले ऐसे खोल बकर। तो पौवार के दारू उनको तुमको ही पता होगा, मोको पता ना, मैं गल्ला नु देखो, मैं नीचे थप्पी दे जब ढक्कन अपना आप ऊपर हो जाए, नीचे से दे थप्पी, नीचे से ये सब ऐसे दे थप्पी, जोर दे अब खोल, ऐसे ना अब खोले बैठ देनी सी ऐसे, अब की खोली। मतलब पौवान के ढक्कन खोले आते ना, ये देसी इलाज है, देसी इलाज है। अब खोल क्या खुली है, बटन देनी सी, डॉक्टर ने बता दी होगी। दोस्तों कोई है ना देसी इलाज हो, देसी दवाई हो खांसी की, तो वो बताना आप है ना, जो बच्चों के बहुत ज्यादा खांसी, और मेरे भी हो रही है खांसी होने को, तो सबकी हो रही है फैमिली में। कितनी देनी है? और उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, ये देखो कितनी जबरदस्त खांसी है, ये चार निकल देगा, निकाल देता है पूरी को दवाई को, तो वापिस ले ना रहे थे। देखो कितनी दम लगाती है, देखो ये ना, ये बहुत कुटाट जी, कुटाट मुंह बंद कर लियो, मुंह बंद कर लिए, देख यार देख वो ड्रामाबाज है, देख कितने ताज है, मुंह बंद कर लिए, निकाल लियो ले। आप देखो कितनी दवाई है, ये देखो इन्हीं की दवाई है, मुंह बंद कर लियो, ये रोज डेली दवाई आती है, रोज डेली। मुंह बंद कर ली दवाई से, बच्चा भी इतना परेशान होगा दवाई लेते लेते, जो ये पहले से समझ जाए। देख मुंह पैक कर रखे है भैया ने। यार मुंह को चढ़ा बीच जोर से, धोखा से देनी पड़े ऐसे तो। याकुबुला देखो जियांश चिल्लाए मत मेरा, और बेटू चिल्लाए मत मेरे बिट्टू, मेरे सुंदर बिट्टू है, मेरे सुंदर बिट्टू है। अब सोएगी लेकिन अब सुंदर 3 बजे खड़ा होगा रात को, जो सोऊंगा ना तो क्या करेंगे। सुंदर बिट्टू है मेरे, सुंदर बिट्टू है। ले याकूब, तब चिल्लाते चिल्लाते
एंटीबायोटिक दवाई जरूर दी भाई। ये दवाई निकाल रहा है, ये सारा कपड़ा सान लिया इन्होंने। दंगा क्यों करती है बेटा तू? अरे सोएगी शायद ही। ओ लो, ले तो रखी तेरे गोद में, ले तो रखी बेटा। ओ लो मेरे बिट्टू है। ध्यान से मान जा। देखो फैला दी, रख रहा बता छोड़। ये सारा कपड़ा सान लिया, कपड़ा चेंज करना पड़ेगा अभी ये जो। अभी पूरी तरीके थोड़ा बोल दी चाहे वो मना जाएगा। कौन सा? ध्यान से क्या ले यार भाई, वो बच्चों के ना तबीयत वैसे खराब है, मतलब खांसी जुकाम बुखार, और इतने ख्याल रखते हुए एक तो है ना रात को है ना पंखा चालू करके छोड़ देती है, ना तो इसको बंद करती है ना क्या। तो अंदर तो गर्मी पड़े 2-3 दिन से, कितनी गर्मी? गर्मी ना पड़े और नुखे उठ बंद करवा में जोर आवे। हाँ अच्छा सही कह रहा। तुम्हें जो रात को जो गुंजन ने जो खड़े होकर देखी नहीं कि बाहर आ गई वो जो, और बच्चा बार बार सिर में जग रहा है, इतना थोड़ा बहुत हल्का फुल्का तो चला लिया थोड़ी, कितनी स्पीड में, फिर बाद में सर्दी। आप सभी को पता है कि एक बार पंखा चालू होने के बाद में खड़ा होकर बंद करने में कितना जोर आता है, ये तो सबको पता है। तो चल कोई बात ना, खुद भी तो कर सकता मैं खुद ही करूं। दिन भर काम में लगी रहूं, फिर रात में बच्चा 3 बजे के जगह तो खुद भी तो संभाल बंद कर सके ना को भाई, सारा दिन भर परेशान हो, चलो कोई बात ना, मैं भी कर सकूं। दोस्तों ना वो जरूर बताना आप देसी दवाई कोई इलाज हो गुंजनिया चैन से ले। और सभी दोस्तों हमारी बेटी तो क्या 25 तारीख से ये बुखार चढ़ रहा है, खूब दिखा ली हमने और जांच वाच भी करा ली, नॉर्मल आई थी, लेकिन पता नहीं इसके क्या हो रहा है ऐसा। ये टकली है, बहुत खोटे जानवर है, या सबसे ज्यादा खोटे जानवर है बच्ची है हमारे। चंचल है एक नंबर की। हाँ बेटा ये देखो। हाँ ना ना आ जाए, ले दवाई दे दवाई। और सोएगी जब ये ले। तो दोस्तों राम राम, आप लोग ऐसे प्यार बनाए रखना। बाय बाय करो बेटा, बच्चों को दवाई देके सुलाएंगे इनको। अभी हेलो बाय बाय करो, अभी परेशान करते हैं। बाय करो सभी को, बाय करो बाय करो बाय करो बाय करो ना करे कोई अंकल चाचू ताऊ जी को सभी को राम राम करो, श्याम श्याम करो। अब ना करे कोई सभी है। और बच्चे को तो अब धोखे से दवाई देनी पड़ती है हमको, नहीं वो लेती नहीं, मुंह ऐसे बंद कर लेती है। रात रात खांसी हो जाएगी एकदम में ना, तो ये जो बाद में पहले तो आराम से ले लेती थी दवाई, लेकिन अब है ना जबरदस्ती से देनी पड़ती है। इतनी दवाई दे रहे हैं ना, तो सब बच्चा क्या करेंगे, इतनी दवाई लेते लेते बड़ा आदमी परेशान हो जाए, दवाई